इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इजीली कैरेक्टरिस्टिक ऑफ हार्ट साउंड याद रख सकते हैं। एक ट्रिक बताऊंगा। सबसे पहले आप ये एमसीक्यूज सॉल्व करने की कोशिश करें। ये एफसीपीएस पार्ट 1 में एमसीक्यूज पूछा गया और इसके रिलेटेड मुख्तलिफ अल्टरनेटिव क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ 2 मिनट के अंदर अंदर आपने ये कैसे याद रखना है। तो S1 साउंड की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? लो पिच वॉइस है, लो फ्रीक्वेंसी है, लॉन्गर ड्यूरेशन है। S2 का क्या है? हाई पिच है, हाई फ्रीक्वेंसी है, शॉर्टर ड्यूरेशन है। अब मैं बताऊंगा ये आपने याद कैसे रखना है। तो कहते हैं ना कि रिलेशनशिप में हमेशा मर्द पहल करता है, ठीक है। तो इससे आपने याद रखना है, पहला कौन सा होगा साउंड? S1 साउंड होगा। S1 मेल वॉइस होगी और S2 क्या है? फीमेल वॉइस होगी, ठीक है। आगे आ जाते हैं। अब ये जनरली आपको पता होगा, आपने पहले पढ़ा हुआ होगा कि जो मेल की वॉइस होती है वो भारी वॉइस होती है। भारी वॉइस मतलब लो पिच वॉइस होती है। फीमेल्स की हाई पिच वॉइस होती है, तीखी और बारीक वॉइस होती है। इससे आपको पिच याद हो जाएगी। अच्छा, आप फ्रीक्वेंसी का देख लेते हैं। फ्रीक्वेंसी और पिच में फ़र्क या रिलेशनशिप क्या है? फ्रीक्वेंसी कैरेक्टरिस्टिक है वेव की, और जो पिच है वो क्या है कि हाउ ब्रेन परसीव द फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ब्रेन कैसे परसीव कर रहा है। हाई फ्रीक्वेंसी है मींस हाई पिच होगी, ब्रेन परसीव करेगा तीखी और बारीक वॉइस, ठीक है। लो फ्रीक्वेंसी साउंड है, उसको ब्रेन क्या परसीव करेगा? लो पिच वॉइस में, मतलब भारी वॉइस में, ठीक है। इससे आपको पिच और फ्रीक्वेंसी याद हो गई। अब आते हैं ड्यूरेशन पे। तो मैंने पहले बताया कि मेल जो है पहले पहल करता है रिलेशनशिप में। तो मेल प्रपोज करेगा विल यू मैरी मी, ये लॉन्गर सेंटेंस है, इससे ज़्यादा आएगा। लॉन्गर ड्यूरेशन S1 की है। और फीमेल क्या जवाब देगी? यस, शॉर्ट सा वर्ड है तो शॉर्ट ड्यूरेशन होगा। दैट्स ऑल। अच्छा, अब आप मुझे इस MCQs का आंसर कमेंट करें, देखते हैं किसका ठीक होता है।